हे गाइस, जैसे कि आपको पता मैं काफ़ी बीमार चल रही हूँ अभी। बुरा ही हाल है, वायरल हो रखा है, जुकाम बुखार सर्दी, ये सारी चीज़ें हट ही नहीं रही हैं। लेकिन जो मैं डाइट फॉलो करी हूँ वो भी मैं दिखा रही हूँ आपको। तो ये बीच बीच में है, नॉट स्पेसिफिक। तो मॉर्निंग में मैंने स्टार्ट किया था फ्रूट्स लेना, और जैसे गाजर वगैरह भी ले लेती थी मैं, फ्रूट्स भी ले लेती थी, नट्स भी ले लेती थी, थोड़ा थोड़ा गैप डाल के इनमें। उसके बाद मैंने प्रेफर किया कि सर्दी को भगाने के लिए जो है वो सूप अच्छा होता है, तो इससे काफ़ी जो है रिलीफ़ मिलता है। तो चुकंदर, पालक, गाजर, इन सब का जो है मैंने सूप बनाया। सूप की रेसिपी आपको पता ही है, मैंने बहुत बार दिखा दी है। रेसिपी बहुत ही सिंपल है कि सारे जितने भी मैं सब्जियां लेती हूँ उनको पहले बॉईल कर लेती हूँ, फिर ग्राइंड कर लेती हूँ, एक पेस्ट बना लेती हूँ, और उसके बाद छोटू सा तड़का इसमें लगाया जाता है, जिसमें सिर्फ लहसुन जीरा का जो है मैं यूज़ करती हूँ स्पेसिफिकली। जो गार्लिक होता है इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है, तो ये बहुत ही अच्छा होता है हमारे लंग्स के लिए, और कोल्ड और कफ में भी काफ़ी अच्छा होता है। बाकी इसमें मैं कुछ भी नहीं डालती हूँ एक्स्ट्रा, जस्ट इसको अब थोड़ी देर बॉईल होने देना है, और नमक जो है अपने अकॉर्डिंग जो है आपने डाल लेना है। अगर आपको सर्दी हुई है तो प्रेफर करें कि बाकी खट्टी चीज़ इसमें ना डालें। अगर आप बिल्कुल ठीक हैं तो आप इसमें जो है विनेगर या नींबू भी डाल सकते हैं। अब मैं जा रही हूँ सूप पीने, और मिलती हूँ आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।